नकल क्रैकिंग, उंगलियां चटकाना आपके लिए सही है या नहीं। तो देखिए, ये उंगलियां जब हम चटकाते हैं तो हमारी इन जोड़ों के बीच में एक तरल होता है जिसको हम साइनोवियल फ्लूइड या फिर आप आम भाषा में उसे ग्रीस बोल सकते हैं। तो जब हम उंगलियां चटकाते हैं, उस तरल में, उस ग्रीस में एयर के बबल्स बन जाते हैं। चटकाने से वही बबल पॉप करते हैं। बहुत सारे रिसर्चेज में इम्प्रूव हो चुका है कि इन उंगलियों को चटकाने का और बाद में जीवन में ऑस्टियोआर्थराइटिस या गठिया होने का कोई रिलेशन नहीं है। आप सेफली अपनी उंगलियां चटका सकते हैं। लेकिन अगर जॉइंट के चटकने की आवाज आने के साथ आपको दर्द भी है तो ये हमारे लिए थोड़ा सा क्रिटिकल हो सकता है। इस पर फिर हमें ध्यान देने की जरूरत है। फिर आप अपना असेसमेंट कराइए डॉक्टर से और जज करिए कि क्या परेशानी हो रही है। नॉर्मल अगर ऐसे चटकाने हैं फॉर फन दिन में 1-2 बार तो इट विल